जय हिंद फ्रेंड्स। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड खूब शीघ्र 240 टी AL-31 FP जेट इंजिन रो निर्माण करबा चुक्ति स्वाक्षर करबा को जाउछि, जहा फल रे इंजिन को नै आम भारतर आत्मनिर्भरता क्षमता वृद्धि हेबो। आपण माने समस्त जानନ୍ତି एही इंजिन रो व्यवहार आम भारतर सुखोई 30 MKI फाइटर जेट फ्लीट रे करा जाय, जहा कि आम भारतीय वायुसेना रो बैकबोन फाइटर जेट अटे। एही ऑर्डर HAL द्वारा उन्नत MiG-29 लढेई विमान रो 80 टी RD-33 इंजिन रो डील साइन हेबा परे आसीछि। AL-31 FP इंजिन वर्तमान स्थित 110 रु अधिक सुखोई फाइटर जेट रो पुराना इंजिन को रिप्लेस करिवो, जहा कि निज सर्विस लाइफ रो अंतिम स्टेज रे रहिसंती। इन्फॉर्मेशन जदी पसंद होइथिले लाइक सपोर्ट प्लीज।